अस्सलाम वालेकुम। आज से 6 मंथ्स पहले मुझे इस टीम का पता लगा तो मैंने ऑफिस विज़िट किया। मैं इनकी डिस्कशन से सारा कुछ इन्होंने मुझे डिस्क्राइब किया, मैं सेटिस्फाइड हुआ तो मैंने इसको अपने घर में इंस्टॉल कराया। तो आई एम रियली सेटिस्फाइड विद देयर सर्विसेज। और आज मुझे इनका ऐप का पता लगा तो मैं इनके ऑफिस आया, इन्होंने मुझे बहुत अच्छी तरह ट्रीट किया, सारा कुछ मुझे एक्सप्लेन किया, मुझे वो ऐप इंस्टॉल करके भी दिया। तो ये एक बड़ी अच्छी सर्विस है। मुझे लगता है कि आजकल के दौर में हमें ये यूज़ करनी चाहिए। इससे हमारा भी फ़ायदा है। अगर हम घर में एब्सेंट हैं और कहीं जॉब के सिलसिले में जैसे चले जाते हैं तो हमारे बच्चों की भी सिक्योरिटी हो जाती है। तो आई एम रियली सेटिस्फाइड विद दिस सर्विसेज। तो आपको ये लाजमी ज्वाइन करना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम।